بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری غیر شادی شدہ کنواری نند رات کے 1 بجے سب کے سونے کے بعد مجھے اپنا نیا سوٹ پہناتی۔ میں منع بھی کرتی کہ میں بھلا کس کے لیے تیار ہوں، کیونکہ شوہر تو دوسرے شہر تھا، پر نند میری ایک نہ سنتی اور پھر میرے تیار ہونے کے بعد میرے پاؤں دبانے لگتی۔ میں اسے بہت دعائیں دیتی اور ایسے ہی گہری نیند میں چلی جاتی۔ صبح گھر میں سب مجھے عجیب نظروں سے دیکھتے۔ اب مجھے نند پر شک ہونے لگا تھا۔ تبھی اگلے دن کمرے میں کیمرہ چھپا دیا اور اگلی صبح کھول کر دیکھا تو چیخیں نکل گئیں کہ نند۔ میرا نام نوشی ہے، میرا تعلق کالام سے ہے۔ میرے والد کی وفات کے بعد میری والدہ ہم بہن بھائیوں کو لاہور لے آئی۔ یہاں میری ماں کا خاندان تھا، ان کے بھائی بہن تھے۔ میرے نانا نانی فوت ہو چکے تھے، لیکن جاتے ہوئے اپنی ہر اولاد کے لیے الگ گھر بنا گئے تھے۔ کچھ لوگوں کی سمجھداری اتنی ہوتی ہے کہ اس کا پھل آنے والی نسلیں کھاتی ہیں، اور کچھ لوگوں کی ناسمجھی اتنی ہوتی ہے کہ آنے والی نسلیں اس کا نقصان اٹھاتی ہیں۔ میرے نانا کی 2 شادیاں تھیں، ایک بیوی سے میری ماں تھی اور دوسری شادی سے میرے ماموں اور ایک خالہ تھی۔ میری نانی کا گھر میرے نانا اپنی زندگی میں ہی ہماری ماں کے نام کر گئے تھے۔ میری ماں سے میرے نانا نانی بہت پیار کرتے تھے، جیسے سب والدین کو اپنی اولاد پیاری ہوتی ہے۔ لیکن جو اولاد ایسی ہو جس کے بعد ڈاکٹر کہہ دیں کہ اب آپ دوبارہ ماں نہیں بن سکتی، اور وہ اولاد ہو بھی ایک بیٹی، تو سمجھا جا سکتا ہے کہ کتنا مشکل ہے۔ میری نانی کے ہاں 10 سال بعد ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ ڈاکٹر نے بتایا تھا کہ وہ دوبارہ ماں نہیں بن سکیں گی۔ میری نانی بہت پریشان تھی، لیکن میرے نانا نے کہا کہ ان کے لیے یہی بیٹی بیٹوں جیسی ہے۔ میرے نانا ایک امیر شخص تھے، بہت پیسہ تھا ان کے پاس۔ میرے نانا سے ان کے کچھ دوست کہنے لگے کہ بیٹی تو پرایا دھن ہے، کچھ سال بعد اپنے گھر کی ہو جائے گی، تب تمہاری ساری دولت کو کون سنبھالے گا؟ تم ایسا کرو کہ دوسری شادی کر لو۔ لیکن میرے نانا میری نانی کو دکھ نہیں دینا چاہتے تھے، مگر یہ بات ان کے دل میں بیٹھ گئی تھی کہ اتنی دولت کس کام کی ہے۔ نانا اکثر دوستوں کے ساتھ گھر سے باہر وقت گزارتے تھے۔ دوستوں کے رنگ اور ان کی سوچ نے جلد ہی انہیں بھی بدل دیا۔ ایک دن کسی نے میرے نانی کو بتایا کہ میرے نانا کسی مشہور ہیروئن کے گھر سے نکل رہے تھے۔ میری نانی بہت پریشان ہوئی، روتی رہی، لیکن ہمت نہیں تھی کہ شوہر سے پوچھتی۔ پھر ایک دن ان کی تصویر اسی ہیروئن کے ساتھ دیکھی۔ میری نانی کی ہمت جواب دی گئی۔ میرے نانا گھر آئے تو میری نانی نے ان سے پوچھا کہ اس ایکٹریس کے ساتھ ان کا کیا رشتہ ہے۔ بار بار خبروں میں اس ایکٹریس کے نام کو میرے نانا کے نام کے ساتھ جوڑا جا رہا تھا۔ میرے نانا ہنسنے لگے اور بولے، یہ ہمارے حاسدین کی سازش ہے جو مجھے بدنام کرنا چاہتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں، میں صرف اس ایکٹریس کا ایک فین ہوں اور کچھ نہیں۔ میری نانی مطمئن نہیں تھی۔ جب شوہر بدلتا ہے تو ایک بیوی کو ہی سب سے پہلے پتا چلتا ہے۔ میرے نانا نے میری نانی اور بیٹی کو وقت دینا چھوڑ دیا۔ جب میری نانی گلا کرتی تو کہتے کہ مصروفیت بہت ہے۔ میری نانی دن گن رہی تھی کہ کب قیامت ٹوٹتی ہے۔ وہ اپنے آپ کو بری خبر کے لیے تیار کر چکی تھی۔ نانا نے گھر کم آتے آتے بالکل ہی آنا چھوڑ دیا تھا۔ اب وہ ہفتوں بعد گھر آتے اور بیوی کے جسموں میں 100-100 نقص نکالتے، کہتے تم سے تو ایک بیٹی نہیں سنبھالی جاتی، اور بیٹی کو بھی ڈانٹنے لگے۔ انہیں میری نانی بوڑھی رو لگتی تھی، جسے یہ بھی پتا نہیں کہ شوہر کی کیا ذمہ داریاں ہیں۔ ایک دن کھانا کھاتے ہوئے میرے نانا نے گلاس توڑ دیا اور بولے، یہ کھانا ہے؟ اتنا بدمزہ کھانا؟ میری نانی نے مسکرا کے میرے نانا کو دیکھا اور بولی، یہی کھانا آپ 15 سال سے کھا رہے تھے، کیوں برا لگنے لگا؟ اس بحث کو چھوڑ دیں، آپ کو میرے ہاتھ کے کھانے کے علاوہ کسی کے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں تھا، اس بات کو بھی جانے دیں۔ یہ بتائیں کہ کب لا رہے ہیں اسے گھر؟ میرے نانا حیران ہوئے اور پھر کچھ دیر بعد بولے، میرے دوست چاہتے ہیں کہ میں شادی کر لوں۔ میری نانی کہکہا لگا کر ہنسی۔ میری ماں کہتی ہیں کہ میرے نانا کہتے تھے کہ اس وقت مجھے لگا کہ میری بیوی صدمے سے اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھی ہے۔ میری نانی نے کہا، میرے گھر والے بھی چاہتے تھے کہ میں آپ کو چھوڑ دوں اور اپنے کزن سے شادی کر لوں، کیونکہ آپ بے روزگار تھے اور میرا کزن آرمی میں آفیسر تھا، لیکن میں نے آپ ہی کو چنا تھا۔ کوئی کیا چاہتا ہے تب تک نہیں ہوتا جب تک ہم نہیں چاہتے، تو دوسروں کو بدنام نہ کریں اور خود بھی رات کے اندھیرے میں جانے کی ضرورت نہیں، اسے گھر لے آئیں۔ میرے نانا کے پاس جو کچھ تھا میری نانی کا تھا۔ میری نانی اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھی۔ میری نانی نے سارے خاندان کی مخالفت کے باوجود میرے نانا سے شادی کی تھی۔ میرے نانا اپنی دوسری بیوی کو گھر لے آئے جو ایک ایکٹریس تھی۔ اس کا فیشن، اس کی شہرت، اس کا نخرا، سب سے بڑھ کر نت نئے لوگوں کا گھر آنا، یہ سب میری نانی کو اچھا نہیں لگ رہا تھا، لیکن شوہر کی وجہ سے خاموش تھی۔ میری نانی جانتی تھی کہ اگر اس عورت سے کچھ کہا تو یہ ان کے شوہر کو بھی یہاں سے لے جائے گی۔ میری ماں ہمیں جب نانی کی باتیں سناتی تو کہتی، میری ماں کہا کرتی تھی، اس وقت میں نے سوچا کہ جذباتی ہونے کے بجائے صبر سے یہ دن گزار لوں، کیونکہ میں جان گئی تھی کہ وہ عورت گھر بسانے والوں میں سے نہیں تھی۔ وہ عورت آدھی آدھی رات کو گھر آتی،
जब दिल चाहता किसी न किसी के साथ खाना खाने और कभी घूमने निकल जाती। मेरे नाना उकता गए थे, सारे खानदान में बातें हो रही थी। मेरे नाना ने उस औरत से कहा कि वो ये काम छोड़ दे। उसने कहा, मोहब्बत की थी तो गुर्दा भी बड़ा रखते, मर्द बनो। ये क्या औरतों की तरह मेरी मिन्नतें करते हो? इस वक्त तो मेरा कैरियर स्टार्ट हुआ है, मैं ये काम नहीं छोड़ सकती। और फिर एक दिन पता चला कि वो औरत उम्मीद से है। मेरे नाना बहुत खुश थे, लेकिन उस औरत को अपने फिगर और कैरियर की फिक्र थी। उसने कहा कि वो इस बच्चे को जन्म नहीं देगी। मेरी नानी उस दिन पहली दफा उससे बात करने गई। उससे कहा कि वो बच्चे को जन्म दे, बच्चे मेरी जिम्मेदारी में होंगे, मैं संभाल लूंगी। पता नहीं वो औरत कैसे राजी हो गई। मेरी नानी ने उन दिनों उस औरत को हाथ का छाला बना के रखा। और फिर वो दिन भी आ गया कि उस औरत ने दो जुड़वा बच्चों को जन्म दिया था, एक बेटी और एक बेटा। बच्चे अपनी माँ जैसे ही प्यारे थे। मेरे नाना बहुत खुश थे। सारे खानदान की दावत की गई। बच्चों के अकीके बहुत शानदार किए थे। बच्चे मेरी नानी की जिम्मेदारी बन गए थे, मेरी नानी ही उन्हें संभालती। वो औरत दो दो दिन घर ना आती। मेरे नाना ने समझाना चाहा तो झगड़े होने लगे, और एक दिन उस औरत ने मेरे नाना को छोड़ दिया और हक महर में लिखा 30 लाख भी ले गई। अदालतों में अलग जलील किया। मेरे नाना बच्चों से बहुत मोहब्बत करते थे, और वो उन बच्चों के नाम पर ब्लैकमेल करने लगी। उसने कहा कि या तो बच्चे दे दें या फिर मजीद 30 लाख दें। मेरे नाना अपनी औलाद को उस औरत के हाथों में नहीं देना चाहते थे, इसीलिए पैसे उस औरत के मुंह पर मार आए। मेरी नानी ने बच्चों को पाला था, उन बच्चों को जिनकी माँ उन्हें छोड़ गई थी। वो रोते थे तो आधी आधी रात को उन बच्चों को गोद में लेकर चुप करवाया करती थी। सर्द रातें उनके लिए जाग कर गुजारी थी। लड़की तो तंग नहीं करती थी, लेकिन लड़का बहुत जिद्दी था। सारी सारी रात रोता और माँ के पास जाने की जिद करता। मेरी नानी ने बहुत मुश्किल से उन दोनों को संभाला था। बच्चे बड़े हो गए, मेरी नानी को ही अपनी माँ कहते थे। लड़की अपनी माँ जैसी थी, बहुत ही नखरा और गुरूर। मेरी नानी उससे बहुत खौफजदा थी। उन्हें लगता था कि भले परवरिश उन्होंने की थी, लेकिन वो उस लड़की के अंदर से उसकी माँ के सारे गुण नहीं निकाल सकी थी। और फिर वही हुआ। एक दिन पता चला कि उसने मॉडलिंग शुरू कर दी। मेरे नाना को शदीद गुस्सा था। उन्होंने मना किया तो वो घर छोड़कर जाने लगी, लेकिन मेरे नाना ने उसे रोक लिया, मगर ज्यादा देर ना रोक सके। एक दिन वो बताए बगैर ही घर छोड़कर चली गई। मेरे नाना ये सब बर्दाश्त नहीं कर सके, उन्हें फालिश का अटैक हो गया। मेरी नानी भी बीमार रहने लगी थी, लेकिन नाना का ख्याल रखती। मेरे नाना की दूसरी बीवी का बेटा पढ़ने के लिए बाहर चला गया। उसे ना अपना बाप नजर आया और ना वो माँ जिसने उसकी माँ को छोड़ जाने के बाद उन लोगों को पाला था। मेरी नानी फौत हो गई। मेरी माँ सदमे से इतना रोती और चीखती चिल्लाती थी, लोग समझते थे कि ये पागल हो जाएगी। एक दिन नाना की दूसरी बेटी लौट आई, सब कुछ गंवा कर। उसे किसी फोटोग्राफर ने मॉडलिंग करवाने के नाम पर कहीं का नहीं छोड़ा था। मेरे नाना ने उसकी शादी कर दी और उस पर अपने घर के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए। मेरे मामू भी वापस आ गए। मेरे नाना को कुछ हौसला हुआ, लेकिन जल्द ही पता चला कि वो जायदाद में अपना हिस्सा चाहता है। मेरे नाना ने वकील को बुलवा कर घर मेरी माँ के नाम कर दिया और बाकी सब कुछ एक यतीम खाने को दे दिया। मेरी माँ की अपने भतीजे से शादी कर दी, और एक दिन ऐसा सोए कि दोबारा उठे ही नहीं। जब इस घर में मेरी माँ हमें लेकर आई तो पुरानी यादें इस घर के हर कोने से सर उठाने लगी। क्या मिला नाना को और क्या सिला मिला था मेरी नानी को। वही बेटी उन्हें याद करके रोती और उनके लिए लोगों से दुआएं भी करवाती और खुद भी दुआएं मांगती थी, जिसको बेटी समझकर बेटी की ख्वाहिश में सब कुछ बर्बाद कर दिया था। हमारे कुछ फैसले ऐसे होते हैं जिनका खुमियाजा हम बाद में भुगतते हैं। वक्ती तौर पर जज्बात में किए गए फैसले वक्त आने पर ही समझ आते हैं। जिंदगी जज्बाती होके गुजर तो जाती है, लेकिन कैसी गुजरती है वो बाद में पता चलता है। मेरे सौतेले मामू को जब पता चला कि हम लोग यहाँ शिफ्ट हो गए तो वो हमसे मिलने आए, और साथ उनकी अंग्रेज बीवी भी थी। मेरी माँ से उन्हें मिलते देखकर मुझे समझ नहीं आई कि सौतेले भाई भी ऐसी मोहब्बत से मिल सकते हैं, लेकिन मेरी माँ उन पर भरोसा नहीं करती थी। उन्हें यकीन था कि जो उनके माँ बाप का नहीं बना वो भला उनसे क्या रिश्ता निभाएगा। मामू हर दूसरे तीसरे दिन आते और हम सब के लिए गिफ्ट और खाने पीने की चीज़ें लाते। उन्हीं दिनों मेरी माँ मेरी बड़ी बहन के लिए रिश्ता तलाश कर रही थी। मेरे मामू ने अपने एक दोस्त के बेटे का बताया जो पुलिस में SP था। रिश्ता अच्छा था, लेकिन कहते हैं ना कि भरोसा टूट जाए तो फिर मुश्किल से ही आता है। लेकिन मेरे भाई ने कहा, रिश्ता बताया मामू ने, लेकिन हम खुद देखेंगे, अगर अच्छा लगा तो हाँ कर देंगे। मामू कौन सा जबरदस्ती करवा रहे। दूसरे दिन मेरी माँ, मामू और मेरा भाई जब रिश्ता देखकर वापस आए तो मुतमइन थे, उन्हें रिश्ता पसंद आ गया था। मंगनी के बजाय उन लोगों ने निकाह का कहा था। एक हफ्ते बाद की डेट रखी गई थी। सारे घर में निकाह की खबर का सुनकर खुशी की लहर दौड़ गई थी। सब तैयारियों में मसरूफ थे।
मैंने कुछ चीजें लेनी थी लेकिन भाई मसरूफ थे। उसी वक्त मुझे मामू आते दिखाई दिए। मैंने उनसे कहा तो कहने लगे, कोई बात नहीं, चलो मैं ले चलता हूँ। मैं मामू के साथ बाजार आ गई। सारी शॉपिंग मामू ने करवाई थी। वापसी पर मुझे अपने घर ले गए। उनका घर छोटा सा पोर्शन था लेकिन बहुत खूबसूरत और जदीद तर्ज पर बना था। मेरी मामी एक पेंटर थी और उनकी बनाई गई खूबसूरत तस्वीरें उन दीवारों पे उस घर से मोहब्बत का मुंह बोलता सबूत थी। मामू की एक बेटी और एक बेटा था जो मुझसे मिलकर बहुत खुश हुए थे। मामू की बेगम ने खाना बना लिया और खाना खाने के बाद आने दिया। मैं उन सबसे बहुत मुतासर हुई थी। मुझे लगा कि मेरी माँ ने ऐसे ही मामू के बारे में वहम पाल रखे हैं। मामू तो बहुत अच्छे हैं। मेरी बहन का निकाह हो गया था। वो बहुत खुश थी। उसका शौहर सरकारी मुलाजिम था और बहुत हैंडसम था। हम सब आपा को तंग करते, मजाक करते। मेरी माँ मेरी बहन के हमेशा खुश रहने की दुआएं मांगती। एक दिन मेरी बहन के नंबर पर एक कॉल आई। मेरी बहन कमरे में नहीं थी। फोन मैंने उठाया, मेरा बहनोई था। मैंने कहा कि मैं आपा को बुलाती हूँ। मेरी बहन शर्माते हुए फोन सुनने लगी। मैं कमरे से बाहर आ गई। मैंने महसूस किया कि मेरी बहन परेशान रहने लगी थी और मुझसे बात बात पर लड़ने लगी थी। मेरी माँ मुझे कहती कि बहन से बदतमीजी नहीं किया करो, वो अब मेहमान है, कुछ दिन में उसने चले जाना है और तुम उसका दिल दुखाती हो। मुझे समझ न आती कि मेरा कसूर क्या है। मैंने कमरे से ही निकलना छोड़ दिया। एक दिन मामू मुझे अपने साथ अपने घर ले गए। वहां मेरा बहनोई भी आया हुआ था। मैंने उससे भी आपा की शिकायत की, कहा कि आपकी बीवी मुझसे बहुत लड़ती है, उसे समझा ले। तो वो हंसने लगा और कहा, तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं उसे समझा लूंगा, नहीं लड़ेगी। मेरा बहनोई मुझे और मेरे मामू के बच्चों को साथ लेकर आइसक्रीम खिलाने ले आया। हमें शॉपिंग भी करवाई। मुझे बहुत रश्क आया। आपा की किस्मत वाकई बहुत अच्छी थी। मैंने ये बात अपने बहनोई से की तो कहने लगा, तुम ये नहीं सोचती कि तुम्हारी किस्मत भी बदल सकती है। मैंने कहा, मुझे भी कोई आप जैसा मिल ही जाएगा। तो कहने लगा, अगर तुम कहो तो मैं ही वो खुशकिस्मत हो सकता हूँ। मैंने हैरानी से देखा और कहा, आप तो आपा के हो गए। तो कहका लगा कर हंसने लगा। मुझे उसकी हंसी से बहुत खौफ महसूस हुआ था। जब मैं घर आई तो मेरी माँ ने मुझे मारना शुरू कर दिया और कहा कि तू बेशर्म है, अपनी बहन का घर तबाह करने में लगी हो। अभी तो उसने ख्वाब देखे थे और तुमने उसके ख्वाबों पर पानी फेर दिया। मैंने कहा, मैंने क्या किया? तो मेरी बहन ने सारी तस्वीरें सबको दिखाई जहां मैं और मेरा बहनोई किसी बात पर हंस रहे थे और कहीं आइसक्रीम खा रहे थे। मैंने कहा, मैं अकेली नहीं थी, मामू के बच्चे भी साथ थे। तो मेरी बहन ने कहा, वो लोग तो कल से यहाँ नहीं है। मेरी माँ ने मामू को कॉल की तो उन्होंने कहा कि उनके बच्चे कल से अपने ननियाल गए हुए हैं। मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। उसी वक्त मेरी माँ ने मुझे धक्के देने शुरू कर दिए और कयामत ये हुई कि मेरा बहनोई शुएब पुलिस के साथ वहां आ गया और कहा कि मेरे साथ तो धोखा किया आप लोगों ने, मुझे तस्वीर छोटी बेटी की दिखाकर शादी बड़ी से करवा दी, मैं इसे तलाक देता हूँ। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आया। सब मुझे गुनहगार समझ रहे थे। मेरी बहन ने मुझे धक्का दिया तो शुएब ने मुझे गिरने से बचा लिया। मेरी माँ ने कहा, इस मनहूस की कोई जगह नहीं है हमारे घर में, चली जाओ, मुझे तो शर्म आती है कि तुम मेरी बेटी हो। मैंने मिन्नत की, कस्में खाई, लेकिन किसी ने मेरी बात ना सुनी। उसी वक्त मामू आ गए। मैंने उनसे कहा कि वो सच बताएं, लेकिन वो कहने लगे, तुम तो शुएब से मिलने के बहाने ही हमारे घर आती थी और कहती थी कि मेरी माँ और मेरी बहन को पता न चले। मेरी आखिरी उम्मीद भी टूट गई। मैं जमीन से खड़ी हुई और कहा, मैं सच बोल रही थी, लेकिन किसी ने मेरा भरोसा नहीं किया। आज से मैं आप लोगों के लिए मर गई। शुएब ने मुझसे निकाह कर लिया। मुझे उससे भी नफरत थी लेकिन मैं मजबूर थी। मेरे पास सर छुपाने को छत नहीं थी और मेरे अपनों ने जो किया था उसके बाद शुएब ने जो किया था वो वजह जरूर था। मेरे अपनों ने मुझ पर भरोसा न करके मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। मैं शुएब को खत्म करना चाहती थी और बहुत कोशिश भी की, लेकिन वो बच गया और बोला, तुम जो मर्जी करो लेकिन मैं तो मोहब्बत ही करता हूँ और करता रहूंगा। मुझे वाकई तुम्हारी तस्वीर दिखाई गई थी इसीलिए मैं मान गया था, लेकिन जैसे ही तुम्हें देखा कि तुम मुझे मुबारकबाद दे रही थी तो मैं हैरान रह गया। उस वक्त तुम्हारे मामू से कहा तो वो कहने लगे, तुमने इनकार कर दिया था तो दूसरी भांजी से मेरा रिश्ता करवा दिया, इसीलिए मुझे ये सब करना पड़ा। उन्हीं दिनों शुएब की पोस्टिंग दूसरे शहर हो गई। मैंने साथ जाने से इनकार कर दिया और यहीं अपने ससुराल में रहने लगी। मेरी गैर शादीशुदा कुंवारी नंद रात के 1 बजे सबके सोने के बाद मुझे अपना नया सूट पहनाती। मैं मना भी करती कि मैं भला किसके लिए तैयार हूँ, क्योंकि शौहर तो दूसरे शहर में था, पर नंद मेरी एक न सुनती और फिर मेरे तैयार होने के बाद मेरे पांव दबाने लगती। मैं उसे बहुत दुआएं देती और ऐसे ही गहरी नींद में चली जाती। सुबह घर में सब मुझे अजीब नजरों से देखते। अब मुझे नंद पर शक होने लगा था। तभी अगले रोज कमरे में कैमरा छुपा दिया और अगली सुबह खोलकर देखा तो चीखें निकल गईं कि नंद किसी लड़के से मिल रही थी।
उस लड़के ने उसके हाथ पकड़ रखे थे। दोनों एक दूसरे को मोहब्बत से देख रहे थे। साफ पता लग रहा था कि दोनों में मोहब्बत का चक्कर चल रहा है और वो मुझे अपने कपड़े पहनाकर मेरे कपड़े पहनती थी ताकि सबको यही लगे कि मैं ही हूं। मुझे हैरानी ये थी कि सब मुझे देखते अजीब सी नजरों से थे, लेकिन कोई भी पूछता नहीं था। मुझे ये खामोशी तूफान से पहले की खामोशी लग रही थी। मेरी नंद उस रात फिर मेरे पास आई और मुझे कपड़े देकर कहा कि तैयार हो जाओ। मैंने जानबूझकर कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं और उसे कहा कि मेरे कमरे से चली जाओ। उसे मेरी बात बुरी लगी। उसने शोर मचा दिया कि भाभी भाग रही हैं, अम्मा अब्बा जल्दी आएं। ये देखें, भाभी जा रही थी घर से। मैंने हैरानी से उसे देखा। मेरी सास ससुर भी वहां गए और कहा कि क्या हुआ है। उस वक्त वो लड़का जिसे मैंने कैमरे में अपनी नंद के साथ देखा था वही उस वक्त सामने खड़ा था। मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई जब उसने कहा कि वो मुझसे मोहब्बत करता है और मैंने ही उसे यहां बुलाया था। आज फिर वही ससुराल में हो रहा था जो मैके में हुआ था। मैं एक बार फिर से बेघर होने वाली थी। मेरी सास मुझे धक्के दे देकर घर से निकालने लगी। मेरी नंद मुस्कुरा रही थी। मैंने उसे कहा कि वो डरे खुदा से और सच बोल दे, ये लड़का मुझसे मिलने नहीं उससे मिलने आया था। लेकिन उसने मुझे थप्पड़ मारा और घर से निकाल दिया और दरवाजा बंद कर दिया। मैं दरवाजा पीटती रही लेकिन उन लोगों ने दरवाजा न खोला। मैं वहां से आ गई। सड़क के किनारे चलते हुए मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं कहां जाऊं। मौसम खराब था और मेरी जिंदगी में आने वाली आंधी की तरह उस वक्त तेज आंधी चलने लगी और थोड़ी देर बाद बारिश होने लगी। मैं बारिश में भीग चुकी थी। उसी वक्त बाइक पर दो लड़के मेरे पास आकर रुके और कहा कि चलो हम तुम्हें छोड़ देते हैं जहां भी जाना है। मैंने उनसे डर के दौड़ना शुरू कर दिया। मैं अंधाधुंध दौड़ रही थी। वो लड़के अभी भी मेरा पीछा कर रहे थे। मैं एक फकीरनी के पास रुक गई। वो फकीरनी फुटपाथ पर बैठी भीख मांग रही थी। मैंने उससे कहा कि मुझे इनसे बचाओ। वो खामोश रही और बारिश से बचने के लिए एक दुकान की तरफ बढ़ गई। मैं उसके साथ चलने लगी। उसी वक्त वो लड़के आ गए और मुझे अपने साथ चलने का कहने लगे। मैंने कहा कि मैं नहीं जाऊंगी। एक ने मेरी तरफ हाथ बढ़ाया। मैं फकीरनी के पीछे छुप गई और खौफ से आंखें बंद कर ली। मैं ये देखकर हैरान रह गई कि जब फकीरनी ने उन लड़कों को अपनी छड़ी से पीटना शुरू कर दिया, कुछ लोग भी उन लड़कों को फकीरनी से लड़ते देखकर इधर ही आ गए और उन लड़कों को मारने लगे। मैंने उस फकीरनी का शुक्रिया अदा किया तो कहने लगी, समझो तुम्हारा हक अदा करने की कोशिश की है। मैंने हैरानी से उसे देखा। उसने मेरा चेहरा अपने हाथों में लिया और बोली, तेरा चेहरा एक ऐसी औरत से मिलता है जिसने मुझ पर कभी बहुत एहसान किया था। वो बहुत ज़ईफ औरत थी। जल्द ही हाँपने लगी और नीचे बैठ गई। मैं हैरान रह गई जब उसने मेरी नानी का नाम लिया और कहा, उसने मुझे अपना शौहर दे दिया, अपना घर दे दिया, मेरे बच्चे पाले, लेकिन मैं उसे ही बर्बाद करना चाहती थी, मगर देखो आज खुद बर्बाद हूँ। वो फकीरनी मेरे नाना की दूसरी बीवी थी जो अपने ज़माने की बहुत बड़ी एक्ट्रेस थी। मैं उसे देखकर हैरान रह गई और अपने दुश्मनों को ऐसे ही अंजाम के साथ छोड़ दिया और मुतमईन हो गई कि मेरे साथ बुरा करने वालों का भी यही अंजाम होगा। मैंने अपनी नंद को उसके हाल पर छोड़ दिया और अपने शौहर को कॉल करके सारी बात बता दी। कुछ देर बाद मेरे शौहर का एक दोस्त उस जगह आया और मुझे अपने साथ चलने का कहा। मैंने उस फकीरनी को भी साथ लिया। कुछ देर बाद मैं अपने शौहर के घर पर थी। मामू को कॉल करके उनकी माँ का बताया। अगले दिन वो अपनी माँ को लेने आ गए। बहुत शर्मिंदा थे जो समझते थे कि मेरी नानी ने उनसे उनकी माँ को छीन लिया, घर से निकाल दिया और इसी वजह से वो मेरी माँ से नफरत करते रहे। आज पता चला था कि कसूर तो सारा उनकी माँ का था। मेरे मामू ने मेरी माँ को सारा सच बता दिया और कहा कि वो बदला लेना चाहते थे। उन्हें लगता था कि मेरी माँ की वजह से उनके और उनकी बहन के साथ अच्छा नहीं हुआ था, इसीलिए उन्होंने ये जाल बिछाया था ताकि सारा खानदान उन पर उंगलियां उठाए जो कहता था कि फिल्मी हीरोइन के बच्चे हैं, सगे नहीं निकले थे। मेरी माँ रो रही थी कि उन्होंने फिर अपने बच्चों को पहचानने में गलती कर दी और अपनी औलाद को खुद से दूर कर दिया। मेरी माँ ने मुझे फ़ोन किया और घर आने का कहा, लेकिन मेरा दिल नहीं माना। मैं अब वापस नहीं जाना चाहती और अपने शौहर को अभी तक मैं दिल से माफ़ नहीं कर सकी, लेकिन जिस तरह उसने मेरा साथ दिया मुझे लगता है कि एक दिन सब ठीक हो जाएगा और मैं सही वक्त पर सही फैसला करूँगी ताकि मेरी नस्ल को पछताना ना पड़े।